नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन रिव्यूज़ में आपका स्वागत है। पेश कर रहा हूँ मोंटिकॉप ए टैबलेट का रिव्यू। मोंटिकॉप ए टैबलेट फेमस मेडिसिन में से एक है। ये फेमस डिस्कवरी मैनकाइंड का बेस्ट क्वालिटी मेडिसिन है। ये फेमस है अपने गुणों के कारण। ये रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन, एलर्जी, हे फीवर, क्रोनिक नेटल रैश, सीजनल और पेरिनियल एलर्जिक राइनाइटिस, आइडियोपैथिक अर्टिकेरिया के इलाज की बेहतरीन दवा है। ये सर्दी, खांसी, अस्थमा का इलाज करने में कारगर है। ये 10 टैबलेट की स्ट्रिप है। दोस्तों टैबलेट पोंसियो कलर की है, स्मॉल साइज की, नॉसिन नहीं, बिटर नहीं, एजिड्यूस और एजिड्यू ट्रावल है। दोस्तों ये बहुत गुणकारी टैबलेट है। ये बहुत सस्ती है, कॉस्ट सिर्फ 117 रुपीज़ एंड 12 पैसा। मैंने इसे जानबूझकर सस्ती कहा क्योंकि ये बहुत गुणकारी है, रिजल्ट बेमिसाल है। जानते इसका कंपोजिशन। दोस्तों कंपोजिशन जानने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकन को दबाएं जिससे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सुनने मिल सके। जानते हैं इसका कंपोजिशन। इसमें मोंटेलुकास्ट, लिवोसिट्रिजिन और एम्ब्रोक्सोल। दोस्तों लिवोसिट्रिजिन पावरफुल एंटी एलर्जिक है, एंटी हिस्टामाइन है, हे फीवर, क्रोमनेटल रैश, ईयर राउंड एलर्जी जैसे कि डस्ट एलर्जी, पेट एलर्जी का सही और अचूक इलाज करने में कारगर है। एम्ब्रोक्सोल म्यूकोलाइटिक है, बलगम को पतला कर बाहर निकलता है, म्यूकोस को लेस स्टिकी बनाकर एयरवेज से क्लियर करता है। दोस्तों इसमें मोंटेलुकास्ट है जो कि लुकोट्रन रिसेप्टर एंटागोनिस्ट है। इसे सिर्फ डॉक्टर की सलाह से ले, अवॉइड सेल्फ मेडिकेशन। इसकी मात्रा है सुबह नाश्ते के बाद 1 टैबलेट। सिर्फ 1 टैबलेट लेनी है। इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, ये सेफ है, इफेक्टिव है। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।